भाई मैंने जर्मन शेफर्ड पाला था, लोगों ने कहा था कि पाल, घर की रक्षा करेगा, उसको अच्छा गार्ड होता है घर का, ये सब करके तो मैंने पाल लिया। मैंने कहा ठीक है। फिर तुम्हें दिखाता हूँ, ये पाला है मैंने, देखो ये भाई ऐसे सो ही रहता है यहाँ। और अगर कहीं कुत्ते भौंक रहे कुछ भी होता है तो सीधे अंदर आके सो जाएगा, ये देख लो। आप सोच लीजिए जर्मन शेफर्ड पालोगे क्या पालोगे, और इतना आलसी है, नौटंकी ऐसी दिखाएगा, उठेगा नहीं तब भी। ओए, ये देख लो।